गाइस यहाँ पे होने वाला है आज थार का रेस्क्यू. सो जस्ट कीप वॉचिंग. आई विल शो यू हाउ दिस कार विल रेस्क्यू थार. नंबर प्लेट गई नहीं पहले नहीं. यहाँ आपको देखने को मिलेगा एक पुलवामा वाला सीन. किसकी गाड़ी में लगी हुई है? पता नहीं किसकी में लगी है. गया है. नहीं ऊपर काट दे. नहीं तो काट दे. टोरो परली गाड़ी आओ. ड्रिफ्टिंग ले ली थी. ड्रिफ्टिंग
दोबारा फंसा दीजिए। राइट में रख, राइट में। अरे हटाओ हटाओ हटाओ। ये सबसे बढ़िया लगा मेरे को। स्पीड में राइट राइट राइट। एक मिनट कर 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 लेगा वो हमारे वैसे तो 1500 लेता है बट वो ग्रुप में 900 प्लस चलो। अच्छा ठीक है। ये सबसे बढ़िया ट्रैक है। ये बेबी शीशा डाउन, शीशा डाउन। दोनों ठीक है ठीक है ठीक है, चलने दो। राइट रख दो बस।
चलो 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 जान दो। I hope you guys liked the video. If you did, please do like, share and subscribe to my channel. थोड़ा पीछे लेके